अगर ये मशीन काम करना बंद कर दे तो पूरी बिल्डिंग खराब खतरे में आ सकती है। आज भी खोलकर दिखाने वाले का पूरा राज। बस दोस्तों, आज हम आपको दिखाने वाले हैं एक बहुत ही जरूरी डिवाइस। ये बहुत सिस्टम है जो किसी बिल्डिंग में आग लगने पर सबसे पहले अलर्ट देता है। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये इसका पैनल पैनल ये अलग अलग जोन बना देता है। हर जोन एक अलग एरिया को कवर करता है। ईडी लाइट को पता चलता है कि कहाँ सोच जाए। यही अगर आग लगती है तो तुरंत ये पैनल अलर्ट कर देता है। अब हमने इसका कवर खोल दिया है। अंदर आपको दिखेंगे एलईडी पीसीबी और के बर्ड बैटरी। ये सिस्टम मिलकर पूरा सिस्टम को चलाता है। ये अलग बैटरी है, अगर बिजली चली जाए तो ये भी सिस्टम काम करता है। इसका दिमाग पीसीबी बोर्ड है, इसमें फोन लगे होते हैं। आईसीएस ये पूरी कंट्रोल होता है कि कौन सा जोन अलर्ट देगा और कौन सा। दोस्तों, ये सिर्फ एक मशीन नहीं, ये आपकी और आपकी फैमिली की सुरक्षा का सबसे बड़ा ध्यान है। इसे हमसे सही हाल में ही रखें, समय समय चेक करवाएं। अगर ये सिस्टम सही से काम नहीं करता तो बड़ी से बड़ी दुर्घटना टल सकती है। छोटी सी लापरवाही बड़ा नुकसान कर देती है। अगर आपको ये ऐसी टेक्नोलॉजी और वीडियो काम की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में बताएं अगला वीडियो किस पर चाहिए। ओके, सब्सक्राइब करना ना भूलें।